अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो आज जो है वीडियो बनाने का मकसद ये था कि कुछ दोस्त पूछते थे हमारा ओल्ड लैपटॉप जो है हम उसमें जो है स्पीड उसकी तेज़ करना चाहते हैं, उसकी स्पीड बढ़ाना चाहते हैं, तो क्या उसकी स्पीड ज़्यादा हो सकती है? तो बिल्कुल क्यों नहीं, आपके पुराने लैपटॉप की भी स्पीड ज़्यादा हो सकती है। उसके लिए जो है बाज़ दोस्तों के माइंड में होता है कि रैम बढ़ाने से स्पीड ज़्यादा होगी, और कुछ दोस्तों के माइंड में होता है कि एसएसडी बढ़ाने से स्पीड ज़्यादा होगी। तो बेसिकली दोनों चीज़ें ही अगर आप बढ़ाते हैं तो स्पीड ज़्यादा होती है। अगर रैम बढ़ाते हैं तो आपकी स्पीड जो है वो उस हिसाब से ज़्यादा नहीं होती जिस तरह आप चाह रहे होते हैं। मिसाल है, आप विंडो ओपन करते हो, कोई ऐप ओपन करते हो, कोई चीज़ या कोई फ़ाइल ओपन करते हो तो कुछ टाइम उसे लगता है। अगर नॉर्मल आपकी हार्ड पुरानी लगी हो उसमें एचडीडी, तो फिर आपके सामने मैं अभी एक एक्सपेरिमेंट करके आपको दिखा देता हूँ कि एसएसडी बढ़ाने से क्या फ़र्क पड़ता है और रैम बढ़ाने से क्या फ़र्क पड़ता है। अगर आपका पुराना लैपटॉप है, एचडीडी उसमें लगी हुई है, तो उसमें आपको कितना टाइम लैपटॉप ऑन होने में, ऐप ऑन होने में लगेगा, और एसएसडी लगा के कितना टाइम, कितना जो वक्त आपको दरकार होगा। ये आप मेरे सामने एक पुराना लैपटॉप है, ये भी इतना पुराना नहीं है, 4 जनरेशन i3 4 जनरेशन का लैपटॉप है। तो इसे मैं ऑन करता हूँ, अभी इसमें नॉर्मल एचडीडी हार्ड लगी हुई है, तो ये मैं ऑन करके आपको दिखाता हूँ। ये लैपटॉप मैंने ऑन कर दिया। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32। ये देखें आपके सामने, मैं सेकंड भी काउंट कर रहा हूँ। ये टाइम इसे ऑन होने में लग रहा है। अभी नॉर्मल एचडीडी हार्ड है इसमें। ये अब हमारा लैपटॉप ऑन हुआ है। मैंने दिस पीसी माई कंप्यूटर ऑन किया है, तो अभी तक ऑन नहीं हुआ ये। अब जाके ये ऑन हुआ है। तो अब जो है मैं इसमें एसएसडी लगाता हूँ, उसकी स्पीड आपको दिखाता हूँ। एसएसडी लगाने से क्या फ़र्क आता है। ये लैपटॉप मैंने बंद कर दिया। ये नॉर्मल एचडीडी तोशिबा कंपनी की मैंने इसमें से निकाल लिया। अब ठीक, अब इसमें मैं एसएसडी लगाऊंगा ब्रांडेड में, यूज़ में सैनडिस्क की। ये एसएसडी है जिसे सॉलिड स्टेट ड्राइव भी बोलते हैं। ये मैं अब लगाऊंगा इसमें। ये हमारी लग चुकी है। ये मैं ऐसे चार्जर लगाऊंगा। अब इसे मैं ऑन करता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये 10 सेकंड में हमारा लैपटॉप ऑन हो गया, विंडो में चला गया, और इसका रिफ़्रेश भी फ़ौरन हो रहा है। ये दिस पीसी मैंने खोला है, फ़ौरन खुल गया।
ये SSD है जिसे सॉलिड स्टेट ड्राइव बोलते हैं। इसकी स्पीड आम ये वाली हार्ड से 10 गुना ज़्यादा स्पीड होती है इसकी। अगर आप भी अपने लैपटॉप की स्पीड बढ़ाना चाहते हो तो बेहतर है आप जो है SSD ही उसमें लगाएं। अगर रैम लगवाना चाहते हैं, आपका बजट है, तो रैम भी लगवा लें, ज़्यादा बेहतर है। और ये ज़रूर देखना कि आपका लैपटॉप कितने GB रैम सपोर्टेड है। मतलब ये ना हो कि आपका लैपटॉप 4 GB रैम सपोर्टेड हो, आप उसमें 8 GB लगा रहे हो, तो यूज़ तो 4 ही होगी आपकी। तो अगर आपका लैपटॉप ये जो अभी मैंने अपने पास सामने रखा हुआ है, तो ये तो 16 GB तक सपोर्टेड है, लेकिन 16 GB रैम की बजाय मैंने SSD इसमें लगा के दिखा दिया आपको। स्पीड का डिफरेंट आपके सामने है इसकी।